हेलो दोस्तों, क्या आपको ऐसा अनुभव है कि जब मैं चलता हूँ, दौड़ता हूँ या सीढ़ियाँ चढ़ता हूँ तो मेरे घुटने से कट कट की आवाज़ आती है। और काफ़ी बार ये आवाज़ तो इतनी तेज़ होती है कि बाजू वाले को भी सुनाई देती है। आपको ये डर रहता है कि क्या मेरा घुटना घिसना चालू हो गया है। तो दोस्तों, घबराने की ज़रूरत नहीं है। मेरा नाम डॉक्टर नरेंद्र पटेल है। बाय प्रोफेशन मैं ऑर्थोपेडिक सर्जन हूँ एंड नी एक्सपर्ट हूँ। मैं घुटने के रोगों का विशेषज्ञ हूँ। आज हम बात करेंगे घुटनों में से आती है जो कटकट आवाज़, उसके बारे में। जैसे मैंने ऑलरेडी बताया कि ये आवाज़ घबराने की ज़रूरत नहीं है। काफ़ी बार ये आवाज़ नॉर्मल भी हो सकती है। हमारा घुटना एक क्लोज बॉक्स की तरह होता है जिसमें प्रेशर चेंज होने की वजह से नाइट्रोजन बबल्स बनते हैं और वो जब हम घुटना मोड़ते हैं तब वो क्रैक की आवाज़ के साथ फूटता है। जैसे हमारे उंगलियों की आवाज़ भी आती है इस तरह से, राइट। हमने वो काफ़ी बार एक्सपीरियंस किया है। वो छोटे जॉइंट में भी हो सकती है और बड़े जॉइंट में भी हो सकती है। लेकिन जब उसके साथ में कोई दर्द ना हो, कोई सूजन ना हो और जब आपको बैठने उठने चलने में किसी भी तरह का दर्द ना हो तो वो आवाज़ नॉर्मल भी हो सकती है। और एक कारण होता है जब हड्डियों के ऊपर से मसल्स, लिगामेंट्स या स्नायु जब सरकता है तब उसकी वजह से भी घुटने में आवाज़ आने की संभावना रहती है। अगेन मैं जब बोलता हूं कि अगर आपको कोई भी सूजन और दर्द नहीं है और या आप कोई भी मूवमेंट करते हो तो आपका कोई मूवमेंट रिस्ट्रिक्शन नहीं हो रहा है तो आपको घबराने की जरूरत नहीं। ये आवाज़ नॉर्मल होती है। काफ़ी लोगों में ये पाया गया है कि आवाज़ के साथ उनको कोई तकलीफ नहीं होता है। लेकिन काफ़ी बार ऐसी भी चीज़ें होती है जिसकी वजह से ये आवाज़ एबनॉर्मल हो सकती है। जैसे घुटनों के बीच में जो गद्दी होती है, अगर उसको नुकसान हो जाए, आप चोट लगती है गिरने के बाद, आप व्हीकुलर एक्सीडेंट होता है उसके बाद में हो सकता है, या किसी भी तरफ बैठ के खड़े होने में अगर आपका वेट ज़्यादा है तो उसकी वजह से भी आपकी गद्दी को नुकसान हो सकता है और फट के उसका टुकड़ा हड्डियों के बीच में फंस सकता है। उसी तरह घुटने का घिसारा जब शुरू होता है तो उसमें से भी हड्डियों के टुकड़े अलग होके घुटने के अंदर मूव कर सकते हैं। जब ऐसा होता है तब आपको दर्द आना शुरू हो जाता है, आपको सूजन भी आना शुरू हो सकता है और घुटना जकड़ना शुरू कर देता है। आप जब बैठते, खड़े होते या सीढ़ियाँ चढ़ उतर करते हैं तो आपको दर्द का एहसास होता है, आपकी मूवमेंट रिस्ट्रिक्ट हो सकती है। अगर ऐसा कुछ भी है तो ये एक सिग्नल है, आपको इसको इग्नोर नहीं करना है। आपको अपने डॉक्टर को उसको अवश्य बताना है, क्योंकि ऐसी कंडीशन में कुछ ऐसी प्रॉब्लम्स हो सकती है जिसको सॉल्व करना ज़रूरी हो सकता है। वो दवाई से हो सकता है, इंजेक्शन से हो सकता है या कोई इंटरवेंशन से हो सकता है। तो बिल्कुल इग्नोर मत कीजिए जब इस तरह से दर्द के साथ आवाज़ आती है। तो सच्ची समझ ही अपने को तकलीफ से दूर रख सकती है और सच्चा निदान ही अपने को घुटनों की तकलीफ से आराम दे सकता है। तो ये ज़रूर याद रखिएगा। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो ज़रूर से इसे लाइक कीजिए और इसको शेयर कीजिए, जिससे से ज़्यादा लोगों को उसके बारे में पता चले कि अगर मेरे घुटने से आवाज़ आ रही है तो मुझे घबराने की ज़रूरत है या मुझे कोई डॉक्टर को बताने की ज़रूरत है या इसको मैं नॉर्मल गिनूँ, राइट। और आपको आपकी कोई भी घुटनों की तकलीफ के बारे में ज़्यादा जानकारी चाहिए तो ज़रूर से कमेंट सेक्शन में आपकी कमेंट लिख के भेजिए, जिससे हम आपकी ज़्यादा से ज़्यादा इंफॉर्मेशन और आपको ज़्यादा से ज़्यादा समझ दे पाए कि आप अपने घुटनों का बेस्ट ख्याल कैसे रखें, राइट। और ये हमारा चैनल रिफ्रेश नी क्लिनिक, आप उसको सब्सक्राइब कर सकते हैं और इसके और वीडियोस को और जानकारी के बारे में जानने के लिए आप बेल बटन को ज़रूर से दबाइए, जिससे आपको वीडियो के बारे में नोटिफिकेशन मिलता रहे। थैंक यू। विद दैट, डॉक्टर नरेंद्र पटेल, रिफ्रेश नी क्लिनिक एंड अनुपम हॉस्पिटल, सूरत।